إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر ما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون حاضرین جمعہ میرے عزیز اسلامی بھائیوں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر ہمیں اچھی زندگی گزارنے کا حکم دیا ہے اور یہ اچھی زندگی ہمیں ایسی ہی صورت میں مل سکتی ہے جب ہم اللہ تبارک و تعالی کے احکامات کی پیروی کریں جن باتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے کرنے کا حکم دیا ہے ان باتوں کو ہم کریں جن باتوں سے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں منع کیا ہے ان باتوں سے ہم باز آ جائیں یہی وہ مقصد ہے جس کو بیان کرنے کے لیے اور جسے ہمیں سمجھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام کو بھیجا اور اسی مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کتابیں نازل کی قرآن کریم کے نزول کا مقصد ہمیں ایک ایسی زندگی گزارنے کا طریقہ دینا ہے جو طریقہ ہمارے لیے دنیا میں بھی سعادت کا باعث ہو اور آخرت میں بھی ہمیں اس سے فائدہ اور سعادت حاصل ہو لیکن پوری کائنات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے دو مخلوق صرف ایسی بنائی ہے جو مخلوق اپنے رب کی اطاعت سے منہ موڑتی ہے اپنے رب کی باتوں کو نہیں مانتی ہے اور اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو مادہ رکھا ہے جو بات رکھی ہے وہ بات یہ ہے کہ اس کے کانوں میں رب کے فرمان پڑتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ان کے کانوں میں آتی ہیں لیکن اس کے باوجود وہ اپنی زندگی گزارتا ہے اپنے انداز میں زندگی گزارتا ہے اور رب کے فرمان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور آپ کی سنت کو سننے کے بعد بھی اس پہ عمل نہیں کرتا یہ دو مخلوق میں سے ایک ہم اور آپ ہیں ہم انسان ہیں اور یہ مخلوق دو مخلوق میں سے ایک مخلوق ہے دوسری مخلوق اللہ تبارک و تعالی نے جنوں کی بنائی ہے یہ صرف دو مخلوق ہے جو رب کی اطاعت سے منہ موڑتی ہے ورنہ اس پوری کائنات میں جتنے بھی مخلوق ہے کسی بھی شکل میں کسی بھی انداز میں چاہے وہ آپ پہاڑوں کی شکل میں دیکھ رہے ہوں درختوں کی شکل میں دیکھ رہے ہوں کسی چیونٹی کی شکل میں آپ دیکھتے ہیں سمندر کے اندر مچھلیوں کی شکل میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ تمام مخلوق صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہے اور اس کے حکم کے مطابق چلتی ہیں کسی بھی مخلوق کے اندر معصیت کا جذبہ نہیں پایا جاتا ہے کسی بھی مخلوق کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کا جذبہ نہیں پایا جاتا ہے صرف انسان ایسا ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمزور پیدا کیا ہے وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا انسان بہت ہی کمزور ہے اتنا کمزور ہے کہ اگر اس کے بدن پہ ایک پھنسی نکل آتی ہے تو پوری رات نہیں سو پاتا ہے ایک چھوٹا سا فوڑا نکل آتا ہے اس کے بدن پہ
तो इतना बेचैन कर देता है कि पूरी रात नहीं सो पाता है। लेकिन उसके बावजूद अगर देखा जाए तो दूसरी तरफ रब्बे ताला की, अल्लाह अज़ीम की नाफरमानी करता है। ये इंसान के अंदर सिर्फ है और दूसरी मखलूक जिन है जिसके अंदर अल्लाह तबारक ताला की मासियत पाई जाती है। हालांकि अल्लाह तबारक ताला ने इंसान को बहुत ही कमज़ोर पैदा किया है, लेकिन इस कमज़ोरी के बावजूद इंसान अपने आप को इतनी क़ुव्वत वाला समझता है, इतनी ताकत वाला समझता है, उसके अंदर इस कदर जुरात होती है कि अल्लाह तबारक ताला की नाफरमानी कर बैठता है। और फिर जब नाफरमानियाँ ज़्यादा होती हैं तो अल्लाह तबारक ताला इस ज़मीन के निज़ाम में थोड़ी सी तब्दीली कर देता है। वो तब्दीली क्या है कि अगर हम रब्बे ताला के फरमान के मुताबिक चलते हैं, क़ुरान करीम के मुताबिक अमल करते हैं, तो हमारी ज़िंदगी बहुत ही अच्छे अंदाज में गुज़रती है। और जैसे ही हम अल्लाह तबारक ताला की नाफरमानी में डूबना शुरू करते हैं तो अल्लाह तबारक ताला हमारी ज़िंदगियों को भी पलट देता है। क़ुरान करीम के अंदर इस ज़मीन के अंदर इंसानों के अंदर जो ख़राबियाँ पैदा होती हैं या इंसानों के माहौल के अंदर जो तब्दीलियाँ पैदा होती हैं, माहौल तब्दील होता है, आपके ख़िलाफ़ शिकंजे कसे जाते हैं, आपके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के मदालिम ढाए जाते हैं, आपको मुख्तलिफ़ अंदाज में परेशान किया जाता है, इसका सबब ये नहीं है कि आप इतने ईमान वाले हैं कि अल्लाह तबारक व तआला आपको आजमा रहा है। आज के मुसलमान इतना पुख्ता ईमान वाले नहीं हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उनको आजमाइश में डालेगा। आज के मुसलमानों का ईमान इतना कमज़ोर है कि इस कमज़ोर ईमान की वजह से अल्लाह तबारक व तआला उन्हें अजाब में डालता है। क़ुरान करीम के अंदर इसी बात को जिक्र किया गया है, ज़हर अल-फसाद फिल बर्र वल बहर बिमा कसबत अयदी अन्नास। तब्दीली आई है, ज़मीन के अंदर फसाद वाक़ हुआ है, ज़मीन के अंदर ख़राबी वाक़ हुई है, लेकिन ये ख़राबी क्यों ज़ाहिर हुई है, ये ख़राबी क्यों आ रही है, रब्बे ताला ने उसका सबब बयान कर दिया है, बिमा कसबत अयदी अन्नास। ये लोगों के अपने करतूत हैं, उनके बुरे आमाल हैं, जिन बुरे आमाल की वजह से अल्लाह तबारक व तआला उन्हें अजाब में मुबतला करता है। हमारे ऊपर हालात जब सख्त होते हैं तो हमें ये नहीं समझना चाहिए कि मुसलमानों को अल्लाह तबारक व तआला आजमा रहा है। हम यही समझ रहे हैं कि हमारे लिए आजमाइश है, लेकिन ये आजमाइश किस अंदाज की है, क्या हकीकत में हमारे ईमान की क़ुव्वत की वजह से है या फिर अल्लाह तबारक व तआला हमें अपनी बदआमालियों की वजह से अजाब दे रहा है। जब भी शिकंजे कसे जाते हैं, हालात पलटते हैं और ख़राब हालात पैदा होते हैं, तो मुसलमानों को अपना जायज़ा लेना चाहिए। अगर जायज़ा नहीं लेते हैं तो ये समझिए कि ये उम्मत मुर्दा हो चुकी है। इसके अंदर जो क़ुव्वत ईमानी या ईमान की जो थोड़ी सी क़ुव्वत मौजूद थी वो भी ख़त्म होने जा रही है। हालात बदले हैं, हम ये समझते हैं कि ऐसा होता रहता है और फिर आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ जब हम सोचते नहीं हैं, सिर्फ इतना ही सोचते हैं कि हालात इस तरीके के पैदा होते हैं और ख़त्म हो जाते हैं, तो यहीं से हमारा ज़वाल शुरू होता है, हम नीचे उतरना शुरू करते हैं। सबसे बेहतरीन शख्स वो है, मुसलमानों के अंदर सबसे बेहतरीन शख्स वो है जो अपना मुहासबा करे। सबसे बेहतरीन उम्मत वो है जो किसी भी अजाब में, किसी भी मुश्किल में पड़ने के बाद अपना जायज़ा लेती है कि आखिर ये हालात पैदा क्यों हुए, आखिर ये हालात किस तरीके से बने। तो हम मुसलमान हैं, मुसलमानों के लिए अपने हालात की तब्दीली, अपने हालात का जायज़ा, अपना मुहासबा कुरान और सुन्नत की रोशनी में करनी है।
कुरान करीम के अंदर बताया गया बीमा के सबत ऐदिन्नास, लोगों के अपने आमाल की वजह से अल्लाह तबारक व तआला उनके ऊपर खराबियां, उनके ऊपर सख्तियां डालता है, उनके हालात को तब्दील कर देता है। क्यों? इसलिए कि मुसलमान अपने आप को तब्दील कर रहे हैं। रब तआला का कानून है, एक उसूल है अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ। ये उसूल क्या है? कुरान करीम के अंदर बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं, बहुत सारी आयतें ऐसी हैं जो हमें एक उसूल देती है, इसके मुताबिक हमें अपनी ज़िंदगी गुजारनी है तो हमारे लिए बेहतरी है वरना बेकारी है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, इन्नल्लाहा ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। हम सिर्फ हाथ उठा लें, अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं कर लें, ये काफ़ी नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने जो उसूल बतलाया है वो ये कि अगर हालात को हम तब्दील करना चाहते हैं तो हमें अपने आप को तब्दील करना होगा। जब तक हम अपने आप को तब्दील नहीं करेंगे, हालात तब्दील नहीं हो सकते हैं। ख़राब हालात को अच्छे हालात में तब्दील करना है तो ऐसी सूरत में हमें अपने हालात को तब्दील करने होंगे ताकि अल्लाह तबारक व तआला हमारे हालात को तब्दील करें। अल्लाह तबारक व तआला आपको देख रहा है कि आप अपने आप को कितना तब्दील कर रहे हैं। अगर आपने अपने आप को तब्दील किया तो अल्लाह तबारक व तआला आपको तब्दील करेगा। हालात कब तब्दील होंगे? जब मुसलमान अपने आप को तब्दील करेंगे। अगर मुसलमानों के अंदर तब्दीली का जज्बा नहीं आया तो ऐसी सूरत में हालात तब्दील नहीं होने वाले हैं, सख्तियाँ आएंगी। अल्लाह तबारक व तआला मुसलमानों को मुसलमानों से नहीं लड़ाता है, बल्कि जब मुसलमानों की इज्तिमाई हालत, चाहे वो किसी मसलक से मुतालिक हो, किसी भी फ़िरके से मुतालिक हो, जब उनके इज्तिमाई हालात ख़राब होते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला गैरों को उनके ऊपर मुसल्लत करता है। हमने अपने हालात को तब्दील कर लिया है लेकिन ये तब्दीली हमारी अच्छी नहीं है, ख़राबी की जानिब है। हमारे हालात तब्दील हैं, किताब व सुन्नत के मुताबिक नहीं है लेकिन हमारे हालात ख़राब हैं। हमें अपने हालात को दुरुस्त करने की ज़रूरत है, अपने हालात को तब्दील करने की ज़रूरत है। बिमा कसबत अयदिन्नास लियुज़ीक़हुम बअदल्लज़ी अमिलू। अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़े अंदाज में फरमा दिया है कि तुम्हारी करतूतों की वजह से चंद एक चीज़ों पे अल्लाह तबारक व तआला पकड़ करता है, सारे आमाल पे नहीं। बदआमालियाँ हमारी बहुत ज़्यादा हो जाएंगी, दीन से हमारी दूरी बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो अल्लाह तबारक व तआला चंद चीज़ों पे हमें पकड़ता है और मज़ा चखाता है कि देखो दीन से दूरी का अंजाम क्या है। ये हमारे लिए अलार्म की तरह होता है कि हम इसे देखकर अपने आप को तब्दील करें। हालात ख़राब हुए तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि हम अपनी पुरानी ज़िंदगी पे लौट आएं। हालात ख़राब होने के बाद अगर सुधर जाते हैं तो हमें खुश होने की ज़रूरत नहीं है, हमें अपने हालात को तब्दील करने की ज़रूरत है कि हम अपने हालात को तब्दील करके अपने माशरे को, अपने घर के हालत को तब्दील करके एक इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का रास्ता पकड़ लें। यहाँ पे अगर हमने तब्दीली की तो ये तब्दीली अच्छी है, वरना दूसरी आयत करीमा के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। इस आयत करीमा के अंदर जो खुतबे मुस्न्ना के बाद पढ़ी गई थी उसमें भी मज़ा चखाने का मकसद यही है कि लोग दीन की तरफ लौट आएं। आपके हालात ख़राब करने का जो अल्लाह तबारक व तआला ने मकसद बयान किया है, ऐसा नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे हालात को नहीं जान रहा है, नहीं देख रहा है, देख रहा है, ये अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से ही है। लेकिन मकसद क्या है इस तरह के हालात ख़राब करने का? ताकि हम अल्लाह के दीन की जानिब लौट आएँ, हम उन्हें छोटा छोटे अजाब में मुब्तला करेंगे,
وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى, छोटे छोटे हालात, किसी का कत्ल हो जाएगा, किसी को मार पीट दिया जाएगा, किसी पे दबाव बनाया जाएगा, किसी पे जुल्म किया जाएगा, किसी को किसी दूसरी चीज़ में फंसाया जाएगा, ये तमाम चीज़ें वाक़ होंगी मुसलमानों के अंदर। ये छोटे छोटे अदाब हैं, ये छोटा छोटा सिग्नल है हमारे लिए, किससे लिए, दून अल अज़ाब अल अकबर, आखिरत के बड़े अदाब से पहले हमें दिया जा रहा है। हम मुसलमान हैं और मुसलमान होने का मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे ये चाहता है कि हम इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। हमारा इस्लाम सही मानों में हमारे दिलों के अंदर हो और अमल के अंदर हो, ये अल्लाह तबारक व तआला हमसे चाहता है। इसलिए वो हमें थोड़े थोड़े अज़ाब में मुब्तला करता है ताकि हम जागें और जाग कर इस्लाम की जानिब लौटें। ये अल्लाह तबारक व तआला का मकसद है, लअल्लहुम यरजिऊन, कि शायद ये अपने दीन की जानिब लौट पड़े। अब हमें अपना मुहासबा करना है, अपने आप को देखना है कि किस तरीके से हम अपने आप को तब्दील करेंगे, क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से हम अपने आप को तब्दील कर सकते हैं। तीन चीज़ें बहुत अहम हैं, अगर हम इन तीन चीज़ों को अपना लेंगे तो हकीकत में माशरा तब्दील हो सकता है। पहली चीज़, अल्लाह तबारक व तआला के साथ शिर्क करने से हम दूर रहें। शिर्क की हालत में हम काफिरों से करीब हैं, इस्लाम से दूर हैं। शिर्क अगर हमारे अंदर पाया जाता है किसी भी सूरत में तो हम काफिरों से ज़्यादा करीब हैं और इस्लाम से ज़्यादा दूर हैं। ये पहली चीज़ है जिसको तब्दील करने की ज़रूरत है, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला किसी भी सूरत में शिर्क को पसंद नहीं करता, बल्कि शिर्क करने वालों की मग़फ़िरत नहीं करता है। ये ना सोचें कि इस्लाम लाने के बाद हमसे शिर्क का सुदूर नहीं होगा, ये ना सोचें कभी कि इस्लाम हमने कबूल कर लिया, ज़बान से कलमे तौहीद को कह दिया तो ऐसी सूरत में हमारे अंदर शिर्क नहीं पाया जाएगा। शिर्क का वजूद मुमकिन है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ला तकूमु सा हत्ता तअबदु कबाइल मिन उम्मती अलौसान, कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक मेरी उम्मत के, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है, मेरी उम्मत के कुछ कबीले गैरुल्लाह की इबादत नहीं करेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आखिरी उम्र की दुआ है, अल्लाहुम्मा ला तजअल क़ब्री वतनन युअबद, कि ऐ अल्लाह तू मेरी कब्र को, आप तसव्वुर कीजिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ताल्लुक से, अपनी कब्र के ताल्लुक से फरमाते हैं कि ऐ अल्लाह तू मेरी कब्र को वतन ना बनाना, यानी ऐसी जगह जहां अल्लाह को छोड़कर दूसरे को पुकारा जा रहा हो। आप तसव्वुर कीजिए, क्या कोई गैर मुस्लिम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर जाएगा? सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई गैर मुस्लिम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पे जाकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारेगा, वो नबी के उम्मती होने का दावा करेगा। जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के पास पहुँचेगा और पहुँचने के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तलब करेगा अपनी हाजतों को पूरी करने के लिए। मुसलमानों के अंदर शिर्क पाया जाता है और ये कहना कि मुसलमानों में शिर्क नहीं पाया जाता है गलत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कुछ खुद इस बात की गवाही देती है कि नबी के उम्मती में शिर्क करने वाले मौजूद रहेंगे। ये चीज़ जब तक मौजूद होगी, जिस शख्स के अंदर मौजूद होगी, वो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से दूर है और अल्लाह के आदाब से करीब है। इसे तब्दील करने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ जो मुसलमानों के यहाँ सबसे ज़्यादा अहमियत का दर्जा रखती है और इस्लाम के बाद, शहादतेन के बाद,
कलमे तौहीद की गवाही और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने की गवाही के बाद सबसे आला मकाम रखती हैं और जिससे मुसलमान सबसे ज़्यादा गाफिल हैं, और वह है नमाज। सलाह से हम गाफिल रहते हैं, और ये ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला हमें मुसीबतों में मुब्तला करता है। فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلَفٌ أَضَاءُ الصَّلَاةِ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا। नेक लोग गुजर गए, अच्छे अफराद, हमारे आबा, हमारे बाप दादा जो नेकियां करते थे, नमाज की पाबंदियां करते थे, वो गुजरने के बाद कुरान करीम में कहा गया कि उसके बाद ऐसे अफराद आएंगे। कुरान करीम की आयत को मैं अपने माहौल पे फिट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि अच्छे लोग जो हम में थे वो गुजर गए, और उसके बाद ऐसे अफराद आएंगे जो नमाज को ज़ाय करेंगे। नमाज को ज़ाय करना क्या है? दिल में आया तो नमाज पढ़ लिया, मूड नहीं बना तो नमाज नहीं पढ़ी, जब दिल किया मस्जिद की जानिब रुख किया और नमाज पढ़ ली। यानी गोया नमाज का पढ़ना हमारे मिजाज के मुताबिक है कि हम चाहें तो पढ़ें, हमें अच्छा लग रहा है तो पढ़ें, या हमारे घर में कोई मुसीबत टूटी है तो हमने मस्जिद का रुख किया है। जो लोग नमाज नहीं पढ़ते हैं वो यही काम करते हैं कि जब उनके ऊपर अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से कोई मुसीबत टूटती है, कोई मुसीबत नाजिल होती है, तो मस्जिदों का रुख करते हैं। यानी सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को परेशानियों में याद करना, और जब अल्लाह तबारक व तआला नेमतों से नवाजाता है तो अल्लाह तबारक व तआला को भूल जाना, ये बिल्कुल वही तरीका है जो मुशरिकीन अपनाते थे। मुशरिकीन का तरीका क्या होता था कि जब समुंदर में वो सफ़र करते और हर तरफ से उन्हें मौज घेर लेती और बचने की कोई राह नहीं होती तो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को पुकारते थे। यहाँ भी हमारी हालत यही होती है, अगर कोई ख़राब बीमारी हमें लग गई तो उसके बाद हम नमाज़ों का सिलसिला शुरू कर देते हैं। घर में किसी को बीमारी लगी हुई है तो हम नमाज के लिए आते हैं, खुशियों के मौके पे, शादी ब्याह के मौके पे नमाज की परवाह ही नहीं करते हैं। जहाँ खुशी मिली हमने नमाज को छोड़ दिया, और जहाँ मुसीबतें हमारे ऊपर टूटी हम मस्जिदों का रुख किए। ये इस तरीके से है कि आप अपने मकसद के लिए नमाज पढ़ रहे हैं, अल्लाह तबारक तआला के लिए नहीं पढ़ रहे हैं। इसको इखलास नहीं कहा जाता है, ये आप अपने मकसद के लिए पढ़ रहे हैं। وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक तआला की इबादत करते हैं तो एक मकसद के तहत इबादत करते हैं, मकसद हासिल हो रहा है तो इबादत कर रहे हैं, मकसद नहीं हासिल हुआ तो अल्लाह की इबादत को छोड़ दिया। ऐसे लोगों के बारे में जो नमाज़ों को तरी करते हैं, فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا, ऐसे लोग राह से भटके हुए हैं, इनको गुमराही नसीब होगी, दुनिया के अंदर इनके ऊपर मसाइब टूटेंगे। ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है कुरान करीम के अंदर। अगर हमारे ऊपर मसाइब टूट रहे हैं, परेशानियाँ टूट रही हैं, और हम नमाज से गाफिल हैं, तो ये समझिए कि नमाज के छोड़ने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने हमें परेशानियों में मुब्तला किया है। और ऐसे ही तीसरी और अहम चीज़, किसी माशरे के अंदर अगर बुराइयां आम होने लगती हैं तो अल्लाह तबारक व तआला का अजाब उस माशरे पे टूटता है। बुराइयां जब खुले आम होने लगें, बुराइयां जब पूरे माशरे के अंदर खुले आम होने लगे और अच्छाइयों पे नकद किया जाने लगे, तो ये समझिए कि माशरा बर्बादी की तरफ जा रहा है। अगर हम अपने माहौल को देखें तो क्या हम, हमारी औलाद, हमारी बेटियां, हमारी माएँ, हमारी बहनें, हमारी बीवियां इस्लामी तर्ज के मुताबिक अपना लिबास पहनती हैं? सोचने की ज़रूरत है, क्या हम गैरों की चीज़ों को पकड़ कर नहीं बैठे हुए हैं? क्या हम गैरों की चीज़ों को अपनाए हुए नहीं हैं?
जिस तरीके से गैर मुस्लिम करते हैं वही तरीका उसी अंदाज में करने को हम पसंद करते हैं। हम अपनी जिंदगी को तब्दील करके गैर मुस्लिमों की जिंदगियों से जोड़ लेते हैं। हालात को देखिए, कुछ चीजें तो ऐसी हैं जिसको हम मायूब तक नहीं समझते हैं, और बुराइयां इस कदर आम होने लगी हैं कि जो औरत हकीकत में पर्दे में होती है, मुकम्मल पर्दे में, वो अपने आप को एक मुस्लिम माहौल के अंदर अजनबी समझती है। जो औरत मुकम्मल पर्दे में होती है, शरीयत के मुताबिक चल रही है, वो अपने आप को लोगों के दरमियान, अपने मुस्लिम माशरे के दरमियान अजनबी महसूस करती है। ऐसा लगता है कि ये बिल्कुल अलग है, जो इस्लाम के मुताबिक नहीं चल रही है, बाकी जितने मुसलमान हैं सब इस्लाम के मुताबिक चल रहे हैं। ये चीज़ें जब अलान होने लगती हैं, बुराइयाँ जब किसी माशरे में बढ़ जाती हैं और मुसलमान उस पर नकीर नहीं करते हैं, तो ऐसी सूरत में अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब आता है। ये तीन चीज़ें बहुत अहम हैं। माशरे से बुराइयों का मिटाना, चाहे वो जैसी भी बुराई हो, और दूसरी नमाज की पाबंदी करना, और सबसे पहली चीज़ अल्लाह तबारक व तआला के साथ शिर्क ना करना। अगर ये तीन चीज़ें हम करने लग जाएं तो हमारे माशरे के अंदर सुधार पैदा हो जाएगा, हमारा माशरा बेहतर हो जाएगा और हम एक मुस्लिम माशरा गुजारने लगेंगे। ये तीन चीज़ें बहुत ही अहम हैं। इन तीन चीज़ों को लेना और इन तीन बातों पे अमल करना, ये हर मुसलमान का फरीज़ा है। हालात को तब्दील करना बहुत ज़रूरी है, वरना अल्लाह तबारक व तआला को हमारी और हमारी इबादतों की कोई ज़रूरत नहीं हमें तब्दील कर सकता है, हमें जड़ से उखाड़ के फेंक सकता है। ऐसा नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला को आपकी परवाह है। अगर आप ईमान वाले ना होते तो अल्लाह तबारक व तआला को आपकी ज़र्रा बराबर परवाह नहीं होती, और हमारा ईमान कितना है उसे हमें समझने की ज़रूरत है, देखने की ज़रूरत है। इसलिए हर शख्स की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपना रोल अदा करे। घर में बाप है तो बाप होने की जो जिम्मेदारी है वो उसे अदा करे, माँ है तो माँ की जो जिम्मेदारी है वो अदा करे, बड़ा भाई है तो बड़े भाई की जो जिम्मेदारी है वो अदा करे, जो जिस मकाम पे है अपने हक को अदा करने की कोशिश करे, अपनी इस्लाह करे, दूसरों की इस्लाह करे। इस तरीके से माशरे की इस्लाह होगी। माशरे को तब्दील करना ज़रूरी है ताकि हमारे हालात तब्दील हों, हमारे हालात बेहतर हों, और न सिर्फ दुनिया में बेहतर हों बल्कि आखिरत में भी बेहतर हों। इसलिए हमें अपनी जिम्मेदारियों को समझ के उसे अदा करने की ज़रूरत है, और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करने की ज़रूरत है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इस बात की तौफीक दे कि हम अपने आप को नेक अमाल की जानिब ले जाएं, और हमारे अंदर जो कमी है, जो कोताही है, जो मासियत है, जो गुनाह हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें हमसे दूर कर दे और हमें पाक व साफ कर दे। आमीन। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरान अज़ीम ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم بركم الرؤوف الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله
رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. آخر میں ایک اعلان ہے کہ فضل اور مسعود جن کے قتل ہوئے ہیں ان کے تعلق سے ایک الیکشن ہے آج مسجد کا, اس لیے آپ لوگ اس میں بڑھ چڑھ کر تعاون کریں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے مال و اولاد میں برکت عطا فرمائے.